Okay, I think my screen shared. Screen share हुआ? Yes, sir. Okay. थोड़ा सबसे पहला लॉ कौन सा था? लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, राइट? व्हाट वी सी इन लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, द लॉ इज नाइदर क्रिएटेड नॉर डिस्टर्ब्ड इन केमिकल रिएक्शन. तो इन एनी केमिकल रिएक्शन टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट साइड इज ऑलवेज इक्वल टू टोटल मास ऑफ द प्रोडक्ट साइड. ओके, एनी क्वेश्चन हियर? लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, एनीबॉडी? सो इन एनी केमिकल रिएक्शन मास इज नाइदर क्रिएटेड नॉट डिस्ट्रॉयड. मास ना तो क्रिएट होता है ना तो डिस्ट्रॉय होता है. टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट इज ऑलवेज इक्वल टू टोटल मास ऑफ द प्रोडक्ट. ओके, सेकेंड लॉ वॉज लॉ ऑफ डेफिनेट कॉम्पोजिशन, राइट? या फिर लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन. सो लॉ ऑफ डेफिनेट कॉम्पोजिशन और लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन. क्लास, वॉट दिस लॉ सेज, इफ यू टेक एनी प्योर कंपाउंड, राइट? तो ऑल एनी, इफ यू टेक एनी प्योर कंपाउंड, कंपाउंड इज मेड अप ऑफ वॉट? Follow, compound is made up of what? Elements and molecules. Molecules. Compound is made up of, see, compound matlab molecule. Molecules are made up of what? Element, right? So water is made up of which two elements? Hydrogen. Hydrogen and oxygen. So class, in water, the percentage by mass of hydrogen is always 11.11%. And oxygen always 88.89%, right? 89. So statement was, A given pure compound always contain what exactly? The same proportion of elements by mass. So if I ask you a question, carbon dioxide is a compound, agree? Yes, sir. Yes, sir. Made up of which elements? Carbon and oxygen. Carbon and oxygen. If I ask you, if you take carbon dioxide from any part of the universe, what should be percentage of carbon? 27.27. कुछ आगे बोलना चाहिए? 27.27 by mass plus by mass only, volume नहीं चलेगा. And oxygen 72.73 by mass. Mass. So given, mass. A given pure compound always contain exactly the same proportion of elements by mass. Law of definite proportion. Plus last next law was law of multiple proportion. So here what we do? We take two substances and get two or more products, right? So using carbon and oxygen, you get once we get carbon monoxide and once we get carbon dioxide. तो आपको दो substance लेना है और उससे दो या दो से ज़्यादा substance form करना है. दो element लेके आपको you have to take two elements and you have to make more than two product. तो अगर ऐसा करोगे तो जो रिएक्टेंट साइड पे किसी एक का मास अगर क्या रखोगे, फिक्स रखोगे. फॉर एग्जांपल कार्बन का मास दो जगह पे हम लोग 12 रखेंगे, तो ऑक्सीजन का मास कैसे होगा बोलो? दोनों के रिएक्शन में कार्बन का मास फिक्स है, ऑक्सीजन का मास कैसा है? इन अ सिंपल होल नंबर रेशियो. पहले केस में 16 है, तो दूसरे केस में कितना है? 32 है. That combines with fixed mass of element A are always in ratio of small whole numbers. आपको statement बाहर करने पड़ेंगे. Class example देखो यहाँ पे. तो class when two elements A and B form more than one compound. Class which are two elements here in this example? Hydrogen and oxygen. Okay. Are they forming more than one compound? Two compounds. Yes, sir. Yes, they are forming water and hydrogen peroxide. Okay, the mass of element B that combines with fixed mass of element A. Class agar hydrogen ka mass hum fix rakhte hain kisi ek ka, samjho yahan pe hydrogen ka mass fix rakhte hain, upar bhi 2 gram niche bhi 2 gram, to what is ratio of mass of oxygen? 1:2. Aapko ye law samjha? Yes sir. So when two elements, dekho main fatafat bata raha hu kyunki humne revise kar rahe hain, hum log already last lecture mein bahut detail mein discuss kar chuke hain. गेलुसाइस लॉ क्या बोलता है?
अगर गैसेस रिएक्ट करेंगे या फिर गैसेस प्रोडक्ट फॉर्म होंगे तो वॉल्यूम्स ऑफ गैसेस आर इन द सिंपल होल नंबर रेशियो प्रोवाइडेड ऑल गैसेस आर एट सेम टेम्परेचर एंड टेम्परेचर एंड प्रेशर. दिस इज कॉल्ड एज अ गे-लुसैक्स लॉ. ओके अगला एक ऐसा आता है आपको मालूम, मैंने आपको इसको हेल्प कौन सा लॉ का हेल्प लिया था इसके लिए मैंने आपको बोला था अवोगैड्रो लॉ, राइट? यस सर. यस सर, मैंने अवोगैड्रो लॉ का हेल्प लिया था. तो अवोगैड्रो लॉ क्या बोलता है? वॉल्यूम ऑफ गैसेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नंबर ऑफ मोल्स. अवोगैड्रो लॉ बोलता है वॉल्यूम ऑफ गैसेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नंबर ऑफ मोल्स. अगला सिंपल एक वन एग्जांपल, फॉर एग्जांपल रिएक्शन है मीथेन गैस कंबाइन विद ऑक्सीजन गैस एंड गिव्स यू कार्बन डाइऑक्साइड गैस एंड वाटर गैस. अब बोलोगे वाटर कैसे गैस है? तो क्लास अबव 100 डिग्री सेल्सियस वाटर क्या होता है? वेपर होता है ना. आपको पूछा था इस रिएक्शन को रीड करो. ठीक है. सबको देखना आपको, जितने भी गैस सबको देखना है, रिएक्ट सबको कवर करना है. 1:2, 2:2, 1:2, 2 समझा आपको? Yes. Yes, sir. Glass moles is proportional to volume, right? So what will be the ratio of volumes? Same, sir. हम लोग एवरेज मोलार मास, ये पार्ट बाकी था अपना डिस्कस करना. एवरेज मोलार मास जैसे सके ना, एवरेज मोलार मास आई चेक फ्रॉम अ टेक्स्ट बुक. हाँ क्लास, कोई बताएगा इस एटॉमिक मास क्या होता है? मास ऑफ एन एटम. मास ऑफ सिंगल एटम, वेरी गुड. मास ऑफ सिंगल एटम. ओके गुड. तो क्लास इफ आई गिव यू द सैंपल ऑफ क्लोरीन, मैं आपको किसका सैंपल देता हूँ? क्लोरीन का सैंपल देता हूँ. ओके तो क्लास क्लोरीन कंटेंट, एटॉमिक नंबर ऑफ क्लोरीन विल बी ऑलवेज 17, राइट? एटॉमिक नंबर ऑफ क्लोरीन विल बी ऑलवेज 17. बट क्लास देयर आर फ्यू क्लोरीन एटम हुज मास नंबर इज 35 एंड देयर आर फ्यू क्लोरीन एटम हुज मास नंबर इज 37. तो क्लास दे आर कॉल्ड डैश ऑफ ईच अदर, क्या बोलते हैं इसको हम लोग आपस में? आइसोटोप्स. आइसोटोप्स, गुड. तो क्लोरीन 35 क्लोरीन 37, देयर आइसोटोप्स ऑफ ईच अदर. तो क्लास अभी हम लोग जो एक्सपेरिमेंट करेंगे या फिर न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे,
तो क्लोरीन का मास 35 लेना चाहिए या 37 लेना चाहिए? 35.5. हाँ, तो क्लास कैसे करके हम लोगों ने, वी टेक द एवरेज, पहले हम लोगों ने एवरेज. तो अगर आपके पास एक से ज्यादा आइसोटोप है तो एटॉमिक मास ऑफ द एलिमेंट इज टेकन एज द एवरेज ऑफ देयर आइसोटोप्स. क्या लेते हैं हम दोनों का आइसोटोप्स के मास का क्या लेते हैं? एवरेज लेते हैं. तो क्लास लेट्स सॉल्व वन न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं. तो क्लास आपने ये एलिमेंट का नाम सुना है, नियॉन? यस. प्लस दुनिया में तीन टाइप के नियॉन अवेलेबल है, तीन आइसोटोप नियॉन के, आइसोटोप. तो पहला आइसोटोप नियॉन का अवेलेबल है नियॉन 20, नियॉन जिसका मास नंबर कितना है 20. दूसरा अवेलेबल नियॉन जिसका मास नंबर कितना है 21. और तीसरा अवेलेबल नियॉन जिसका मास नंबर कितना है 22. तो तीन आइसोटोप दुनिया में अवेलेबल नियॉन का. प्लस जो एटॉमिक मास देखोगे एग्जैक्ट, तो आइसोटोप जो 20 है उसका एटॉमिक मास आपको एग्जाम में दिया रहेगा, इट इज एग्जैक्टली, अगर आपको एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए तो इट इज 19. एकदम एक्यूरेट वैल्यू 19.992994 डाल्टन. क्लास वी आर सॉल्विंग द न्यूमेरिकल, राइट? ओके. द सेकंड आइसोटोप नियॉन 21, देखो 20 हमने लिखा है, अप्रोक्सीमेट 20 लिखा है, उसका एग्जैक्ट मास कितना है 19.994 डाल्टन. ओके, नियॉन 21, तो जो 21 है उसका एग्जैक्ट एटॉमिक मास कितना है 20.994 प्लस 20.994 अप्रोक्सीमेटली कितना होता है 21 होता है ना, 21. अगला जो 21 यहां पे लिखा है अप्रोक्सीमेट, उसका एग्जैक्ट एटॉमिक मास है कितना 21.9914 डाल्टन. ओके, प्लस नेक्स्ट पार्ट जो मैं लिख रहा हूं, ट्राई टू अंडरस्टैंड मीनिंग ऑफ दैट. अब लिखता हूं मैं नेचुरल अबंडेंस. क्लास अबंडेंस मतलब वो नेचर में कितना अवेलेबल है. तो क्लास अगर मैं 100 ग्राम सैंपल लेता हूं नियॉन का, ये पड़े 100 ग्राम सैंपल ऑफ नियॉन, पड़े 100 ग्राम सैंपल. तो 100 ग्राम सैंपल में आपको नियॉन 20 मिलेगा 90.92 ग्राम. तो प्लस कितना परसेंट हो गया, 100 ग्राम सैंपल में नियॉन 21 या एसिडो या एसिडो पे होगा 90.92 ग्राम, कितना परसेंट हो गया बाय मास? 90.92% बाय मास, राइट? यस. प्लस नियॉन 21 प्रेजेंट है नेचर में 0.26% बाय मास. ओके, और जो नियॉन 22 है वो नेचर में अवेलेबल है 8.82% बाय मास. तो क्लास अभी नियॉन का एटॉमिक मास हम लोग क्या लेंगे, 19.994 लेंगे, 20.994 लेंगे या 21.9914 लेंगे, क्या करेंगे बोलो इसके लिए हम लोग? एवरेज. तो हम लोग एवरेज लेंगे, राइट? तो आपके पास एक से ज्यादा आइसोटोप, हम लोग एवरेज लेंगे उसका, एवरेज एटॉमिक मास प्लस. दिस क्वेश्चन आल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ना, योर जीडब्ल्यू नीट एज वेल एज योर कॉलेज एग्जाम. एवरेज एटॉमिक मास ऑफ नियॉन विल बी इक्वल टू, तो फॉर्मूला होगा एटॉमिक मास ऑफ, पहला आइसोटोप कौन सा बोलो, नियॉन 20 है ना? Everyone, yes. Mass of neon 20 multiply by its percentage, उसका percentage कितना होगा वो, plus guess करो आगे क्या होगा, plus atomic mass of neon 20. हम लोग average ले रहे हैं atomic mass of, बोलो कौन सा, neon 21 multiply by its percentage plus atomic mass of neon 22, right? Yes. Atomic mass of neon 22 into its percentage. 22 multiply by its percentage. Plus sub percentage हम add करेंगे, कितना होता है हमेशा all percentage, total of all percentage always
100 डिवाइडेड बाय क्या लिखेंगे हम लोग 100 ओके तो क्लास पहला बोलो व्हाट इज एटॉमिक मास ऑफ नियॉन 20 एक्यूरेट वैल्यू एटॉमिक मास कितना है दिया आपको 19.994 ओके व्हाट इज परसेंटेज गिवन ऑफ दैट आइसोटोप्स 90.92% 92 ओके प्लस व्हाट इज एटॉमिक मास ऑफ नियॉन 21 एक्यूरेट 20.994 इनटू इसका परसेंटेज 0.26% प्लस इसका कितना है नियॉन 22 का एग्जैक्ट एटॉमिक मास 21.94 into 8.82% the whole thing divided by 100 right तुम लोग कैलकुलेशन करोगे कैलकुलेटर होगा आपके पास ट्राई करो डू दिस आपके पास मोबाइल का कैलकुलेटर भी होगा टेल मी व्हाट दिस वैल्यू इज मैं भी करता हूं आपके साथ 19.994 into 90.92 1817.85 right plus 20.994 into 0.26 5.4584 कोई कर रहा है यस सर यस सर प्लस 21.9914 इनटू 8.82 193.96 एंड होल थिंग डिवाइडेड बाय 100 right yes so 1817.85 plus 5.4584 plus 193.96 whole thing divided by 100 20.172 Dalton right so this is your final answer just go through kaise kya dekho ek bar main isko thoda short kiya karta hu zoom out karta hu so this type of questions are asked they are give you isotopes their atomic mass their natural abundance what is natural abundance means what percentage by mass exist in the nature right that is natural yes. abundance so how do we know that kitna percent actually ha okay there are different methods for that okay there are complicated instruments okay that we'll learn in your post graduation or graduation how we find my natural abundance okay there are instruments to measure natural abundance there is an instrument called a spectroscope I think there is really No, these values are given in exam. You have to just find the average atomic mass using these values. Okay. The board will never ask you to remember the complicated values. The value will be given, and using this value, you have to find the average atomic mass. Okay. It's done. Yes, sir. Okay. So we'll see the next part now. Other atomic mass and everything is done. So I think the chapter is over. I think I have completed everything, except one thing that is significant figures. Plus, I guess you're learning significant figures in physics.
फिजिक्स में अभी चालू है फिर चलो हां ठीक है हो जाएगा वो डोंट वरी एक्चुअली फर्स्ट चैप्टर में फिगर है ही नहीं हां एक चीज और बाकी है वन मोर थिंग दैट इज रिमेनिंग फ्रॉम दिस चैप्टर अ स्मॉल थिंग दैट इज डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी ओके एनीबॉडी रिमेंबर डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी फ्रॉम स्कूल यस ओके बोलो डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी व्हाट वी लर्न इन डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी एटम इज इंडेस्ट्रक्टिबल जोर से बोलो एटम इज इंडेस्ट्रक्टिबल वेरी गुड परफेक्ट एटम इज इंडेस्ट्रक्टिबल एटम कैन नॉट बी डिवाइडेड राइट एटम इज इंडेस्ट्रक्टिबल जस्ट अ मिनट तो दिस इज क्वेश्चन फॉर योर मोस्टली फॉर योर कॉलेज एग्जाम वेरी कॉमन क्वेश्चन इन योर कॉलेज एग्जाम ओके एक्सप्लेन डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी तो पहला पॉइंट है एटम तो ऑल मैटर कंसिस्ट ऑफ बोलो एटम्स राइट यस यस सर तो मैटर कंसिस्ट ऑफ तो क्लास व्हाट इज स्पेशल ऑफ एटम्स एटम्स आर एक्सट्रीमली स्मॉल राइट यस यस स्मॉल तो वी यूज द वर्ड टाइनी व्हाट इज टाइनी मींस extremely small small this is the word in your textbook and we have to write tiny only so matter consists of tiny indivisible now what is indivisible means we cannot divided we cannot break it we indivisible particles called kya bolte hum log atoms So all matters are made up of atoms, and atoms are tiny indivisible particles, right? Okay. Plus second point, very very simple. So if I ask you, atom of carbon from India and atom of carbon from South Africa, what is difference? No difference. No difference, right? No difference. So class, if I say atom of carbon, so class, if I talk about any particular element, so atoms of the all atoms of given element, right? Yes. All atoms of given element have bolo identical properties. Identical properties, very good. Same properties, right? Yeah. Yes. Plus, from any part of the universe, if you bring carbon, all carbon will show exactly same properties. And if I take two different elements, carbon and say for example, if I take carbon. And silver will they have same properties? Carbon and silver? No. They have completely different properties, right? Carbon and silver. So, class, atoms of different element have different properties, right? Property. So, atoms of same element have same properties. Atoms of different element have different properties. Different properties. This common sense actually. Atoms of different elements have. Different properties. Okay, class. How compounds are formed? How compounds are formed? For example, if I say water, how water? What is formed by combination of atoms? Which atoms? Two hydrogen and one oxygen. Always in the ratio 2:1. Class, कभी भी water में hydrogen oxygen का ratio 2:1 छोड़के कुछ और हो सकता है? No sir. अगर अगर होगा तो उसको वाटर नहीं बोलेंगे हम लोग सो ऑल कंपाउंड्स आर फॉर्म राइट बाय कॉम्बिनेशन ऑफ एटम्स राइट यस कंपाउंड्स आर फॉर्म बाय कॉम्बिनेशन ऑफ कॉम्बिनेशन ऑफ एटम्स इन अ क्या फिक्स्ड रेशियो राइट यस So class, tell me, in ethane, what is the ratio of carbon is to hydrogen? Ethane. 2:6. 1:3. Yeah, 1:3. It will be. Class, if 1:4 is, then methane can be. No sir, no. Not possible, never. So all compounds are formed by combination of atoms in a fixed ratio. Ratio. What about it? Any doubt here? No sir. No sir. Okay, and last one, the very very important. In chemical reaction, that the first law itself,
in chemical reactions atom cannot be bolo reorganized atoms are okay, neither created nor be destroyed not destroyed right yes well, for example if I say C plus O2 gives CO2. So plus how many carbon on reactant side? One. One. Plus अगर ऐसा कुछ product मिलता था जो C2O2 ये reaction अगर ऐसा होता plus मतलब क्या reactant side पे एक carbon है product side पे कितना carbon है दो which is practically not ऐसा होता नहीं कभी कभी भी atom ना create होता है ना destroy होता है तो जितने atom को reactant side पे देखेंगे उतने atom आपको कहाँ पे देखेंगे product side पे भी उसी को बोलते हैं हम बैलेंसिंग ऑफ द रिएक्शन राइट यस दैट इज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास बैलेंसिंग इज बेस्ड ऑन व्हिच मास व्हिच लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास तो एटम्स आर नाइदर क्रिएटेड नॉर डिस्ट्रॉयड इन केमिकल रिएक्शन तो ला दिस इज कॉल्ड एज डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी सी ऑल दिस पॉइंट्स आर देयर इन योर टेक्स्ट बुक यू कैन डिस्कस सॉरी यू कैन सी कुछ पूछना है आपको यहां पे sir but like modern atomic theory says that Dalton's theory is wrong like it has been proved wrong Dalton's theory is wrong definitely wrong see we learn Dalton's theory right yes okay so I'll tell you what is modern theory so atom cannot be destroyed cannot be created right in a chemical reaction yeah yes okay but I'll give example see this is atom of uranium atomic number 92 mass number 235 okay that is a different part if you bombard with neutron this particle is called a neutron if you strike neutron on the uranium atom will break into two smaller atoms and gives you two more neutron but this is not chemical reaction this is called as a nuclear reaction kya bolte hai isko hum log nuclear reaction so that part you are going to learn in chapter nuclear chemistry radioactivity this is second last chapter in chemistry to aap ab sikhoge to this is limitation of dalton's theory hum log kya bolte hain atom is the indivisible part right yes sir but class atom can be divided but not in chemical reaction those reactions are called as the nuclear reactions hum log lab mein jo reaction karte hain usme hum log atom ko tod nahi sakte dalton's theory is okay when we perform reactions in lab but if you perform reactions in nuclear reactor in that case atoms can be divided so there are many limitations to this theory this is a basic theory this is the primitive theory of the atom okay usko baad mein usko bahut sare challenges ho gaye par ye sabse basic theory tha jo sabse pehle diya gaya tha by scientist dalton okay the modern theory says dalton's theory is no more correct but still we must read the dalton's theory because under normal condition jab lab mein hum log reaction karte hai to wahan pe dalton's theory completely kya karta hai kaam karta hai okay yeah that's why still we are using this theory okay but when you talk about nuclear reaction in that case dalton's theory will not help aapka doubt clear ho gaya yes sir okay good class so these were the things in the chapter so let us see the exercise from this chapter kuch question dekh sakte hain hum log chapter se dekho na plus this with this things you have discussed right major properties of matter volume length mass parare yes sir. We'll discuss all these things oh ye chota kyun nahi ho raha yaar एक मिनट कुछ तो प्रॉब्लम हो गया यहाँ पे जूम में लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास देखिए वी आर डिस्कस लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास देन वी आर डिस्कस लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन गे-लुसैक्स लॉ
law of material proportion, Dalton's theory, right? Then average atomic mass we discussed just now. Molecular mass we discussed. Okay, then volume of one mole of gas at STP कितना होता है 22.4 dm cube बराबर ना? Yes. So all these things are discussed. I'll okay. मैंने notes आपको भेजना है अब तक right? मैं भूल गया sorry. Plus can you try this first MCQ? आपको answer मालूम है? 88. Yes, anyone? 88.8. Which law bachelor? Law of definite proportion. Law of definite proportion, right? The pure water always contain 11.11% hydrogen by mass and 88.889% oxygen by mass. Very good. Class A interesting. A question बहुत बार आता है आपको. Question B. यहाँ पे कौन सा? Option D answer. बच्चा क्यों बोलो? Answer बोलो reason. Sir, because sir वो उसमें एलिमेंट से सर गलत है मतलब अलग है कंपाउंड में ओके आपका लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन क्या बोलता है आपके दो एलिमेंट है राइट जो नाइट्रोजन है और ऑक्सीजन है राइट तो दे कैन फॉर्म डिफरेंट प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल दे कैन फॉर्म NO एंड दे कैन फॉर्म NO2 राइट हां पहला ऑप्शन में तो क्लास बराबर है राइट नाइट्रोजन ऑक्सीजन NO NO2 दोनों बना सकते हैं ना यस यस सर ऑप्शन नंबर बी में आपका प्लस O2 CO and CO2 दोनों बना सकते हैं यस यस अच्छा बस ऑप्शन नंबर सी में H2 एंड O2 H2O एंड H2O दोनों बना सकते हैं यस सर ओके बस आपके पास रिएक्शन में Na सोडियम एंड सल्फर आपको Na2S देगा राइट हाँ प्लस क्या सेम रिएक्टेंट लेके आप NaF बना सकते हो No, sir. वेरी गुड हाँ बस क्वेश्चन नंबर सी मुझे लगता है मैंने आपको ये पहले एक्सप्लेन कर चुका आपको मैंने किया हम लोगों ने ये पहले बहुत पहले यस सर याद है आपको किसको याद है कौन सा टेंपरेचर -40 डिग्री हां बस फार्मूला क्या है टेंपरेचर इन डिग्री सेल्सियस राइट इज इक्वल टू 9/5 इनटू टेंपरेचर इन सॉरी टेंपरेचर इन डिग्री फारेनहाइट 9/5 इनटू टेंपरेचर इन डिग्री सेल्सियस राइट प्लस 32 यस सर तो प्लस अगर आप डिग्री सेल्सियस में टेंपरेचर कितना लोगे -40 लोगे कितना लोगे -40 तो 9/5 इनटू -40 प्लस 32 तो ये आपको आएगा -72 प्लस 32 आंसर कितना आएगा -40 राइट -40 तो बस डिग्री में भी टेंपरेचर कितना है -40 और फारेनहाइट में आंसर कितना आया -40 तो -40 इज द टेंपरेचर व्हिच इज सेम इन डिग्री सेल्सियस एंड डिग्री फारेनहाइट राइट फारेनहाइट यस सर गुड अ क्लास एस एंड ऑफ इलेक्ट्रिकल करंट मैंने नहीं सीखा आपको मालूम है फिर भी चैप्टर्स मेजरमेंट्स सर ऑप्शन एंपियर ऑप्शन बी ना या डी ऑप्शन बी ना बॉम्बे हां हां तो ऑप्शन बी सर हां बोलो सर आई हैव अ क्वेश्चन बट इट इज व्हाट इन टेक्सटबुक हाँ प्लीज बोलो और कैन आई स्पीक आप क्वेश्चन हाँ बोलो अ सर्टेन कंपाउंड हैज द मॉलिक्यूल फार्मूला X4O6 इफ 10 ग्राम ऑफ कंपाउंड कंटेन 6.06 ग्राम ऑफ X द एटॉमिक मास ऑफ X इज एंड द ऑप्शंस आर 32 AMU बी 37 AMU एंड सी 42 AMU एंड डी इज 48 AMU ओके नाउ कैन यू स्पीक लिटिल स्लोली पहला सो आराम से तो कंपाउंड का नाम क्या X X four हाँ O six ये कंपाउंड का नाम है ठीक है आगे if 10 ग्राम ऑफ कंपाउंड कंटेन 6.06 ग्राम ऑफ X 6.06 ग्राम ऑफ X द
एटॉमिक मास ऑफ एक्स इज. ओके चलेगा, एटॉमिक मास ऑफ एक्स इज ना. हाँ 10 ग्राम ऑफ कंपाउंड कंटेंस 6.06 ग्राम ऑफ एक्स ना. यस. ओके तो 4x प्लस 6 हो राइट. यस विल बी सपोज 10 ग्राम ऑफ 0.6 ग्राम. ओके तो इसमें x का पर्सन कितना है, परसेंटेज ऑफ x, परसेंटेज ऑफ x किस किस यहाँ पे. तो 6.6 ना, 6.06 आउट ऑफ 10. ठीक है मैं इसको सॉल्व करके देता हूँ, मैं आपको अभी थोड़े मिनट देर में देता हूँ. ठीक है ये आपकी एक्चुअली सेकंड चैप्टर का क्वेश्चन है, ये एम्पिरिकल फॉर्मूला का पूरा फॉर्मूला आपको लगाना पड़ेगा. तीनों गैस है और तीनों का वॉल्यूम आर इन द सिंपल होल नंबर रेशियो. बोलो आवाज चला गया क्या. नो सर. हाँ विच लॉ, द वॉल्यूम्स ऑफ गैसेस आर इन रेशियो सिंपल होल नंबर रेशियो प्लस विच लॉ. गैसियस वॉल्यूम. नाउ बोलो, नाम बोलो लॉ का. गेलोसेक्स लॉ. गेलोसेक्स लॉ. वेरी गुड. बराबर ना, गेलोसेक्स लॉ ये ना. यस सर. वॉल्यूम ऑफ गैसेस, वॉल्यूम ऑफ गैसेस आर इन द इसको हम लोग सॉल्व करें अभी. चलो इसको भी सॉल्व करते हैं. ओके इसका अब इसमें कितना x है बोलो. 4x है ना. क्रॉसिंग कितना है, 6 है राइट. तो व्हाट इज द मास ऑफ ऑक्सीजन, एटॉमिक मास ऑफ ऑक्सीजन, सॉरी मोलर मास ऑफ ऑक्सीजन. व्हाट इज मोलर मास ऑफ ऑक्सीजन. 16. यस 16. वेरी गुड. तो 4 इनटू x प्लस 96 ग्राम ऑफ कंपाउंड राइट. कंटेन हाउ मेनी ग्राम्स ऑफ एक्स. 6.06 grams of x बराबर है. तो therefore 10 gram of compound right ना. yes 10 gram of compound content कितना बोलो, कितना होगा बोलो. x ग्राम ऑफ x होगा ना, स्मॉल x लिखा. ये समझ रहा है नहीं समझ रहा है, थोड़ा बड़ा कर दो रखो मैं. अच्छा कंप्लीट लॉजिकल है, मैं वापस करो इसको या समझा आपको नहीं समझा. क्लास बोलो तो मैं करता हूँ वापस. हाँ क्लास देखो आपके कंपाउंड का नाम क्या है, x4. मैं वापस, कुछ लोगों को नहीं समझ आएगा, x4 OC
का नाम है राइट। तो प्लस इस पूरे कंपाउंड का वेट किसका होगा, चार एक्स का और छह ऑक्सीजन का, एग्री का क्या? यस सर। तो इसका पूरा इसका मोलर मास क्या होगा, फोर टाइम्स मास ऑफ एक्स प्लस सिक्स टाइम्स मास ऑफ ऑक्सीजन राइट। यस हमें तो एक्स मालूम नहीं है, फोर टाइम मास ऑफ एक्स प्लस पर ऑक्सीजन का मालूम है हमें कितना होता है 16। तो टोटल मास इज 4x प्लस 96 राइट। हाँ तो प्लस 4x प्लस 96 इतने ग्राम कंपाउंड में ओके हमें हमें x कितना है मालूम है, नहीं मालूम राइट, क्या मालूम है? नहीं मालूम। कंटे कितना 4 इंटू 96 ग्राम्स ऑफ, ऐसे लिखता हूँ, चलो ऐसे लिखता हूँ मैं, x4 46 content plus how many grams of x, how many grams of x 4 4 yeah 4x 4x na 4x yeah yes agree karte ho yes yes sir 4x grams of x la aapko wo kitna compound diya hai, aapko kitna compound diya hai first question beta ke क्लास क्वेश्चन कोई पढ़ेगा वापस। हाँ ये प्लस कोई कंपाउंड पढ़ेगा मुझे क्वेश्चन मेरे लिए पढ़ेगा क्योंकि मुझे पहले एक सर्टेन कंपाउंड हैज द मॉलिक्यूलर फॉर्म फार्मूला X4O6 हाँ 10 ग्राम ऑफ कंपाउंड कंटेन 6.06 ग्राम ऑफ X द एटॉमिक मास 6.06 ग्राम बस हो गया बस हो गया। क्लास अगर आपके पास इतना ग्राम कंपाउंड राइट तो उसमें एक्स कितना है 4x ग्राम है बराबर है यस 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 उसमें एक्स कितना है 4x ग्राम है। तो प्लस अगर 10 ग्राम कंपाउंड होता आपके पास 10 ग्राम कंपाउंड उसमें एक्स कितना था उन्होंने बोला था 6.06 ग्राम उन्होंने बोला है इट इज गिवन टू यू ओके तो अगर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग तो प्लस क्या होगा बोलो 4x प्लस 96 इनटू बोलो 6.06 इक्वल टू बोलो 4x into 4x into 10 10 ग्राम तो प्लस करो इसको सॉल्व 4x ये प्लस साइन है ना बीच में हाँ करो आगे करो आपका 4x 4 into 6 कितना 4 into 6.6 कितना होता है करो 4 into 6.06 somebody do the calculation 4 into 6.06 मैं करूं 24.24 कितना 24.24 ओके x right plus 96 into 6.06 I think 581.76 check karo yes sir aur ye kitna ho gaya aapka 40x bara na 40x yeah agla bhi is part ko hum log yahan pe shift karo isko yahan pe shift karo to plus kya hoga bolo 40x minus 24.24x bara hai equal to 581.76 बस यहाँ पे x कॉमन लेंगे हम लोग 40 minus 24.24 x = 581.76 हाँ प्लस 40 minus 24.24 करो 15.76 yes
is equal to, sorry, 76 x na is equal to 581.76. So therefore x is equal to 581.76 divided by 15.76. Karo. Yes, sir. इसमें मुझे क्वेश्चन पूछा था, आपका आंसर 36.91 या फिर 37 आंसर होगा आपका, चेक करो। Yes, sir. ऑप्शन बी है 37 AM. अभी समझा इसको कैसे कैसे, थोड़ा लेंदी था पर समझा आपको? हाँ समझा। Yes, sir. Everybody? Yes. Yes. Yes, sir. एक्चुअली मैं थोड़ा सा बोला था बाद में करेंगे, ठीक है, पर अभी आपने पूछा है तो यहाँ अभी करना ठीक रहेगा, राइट? 37 डाल्टन डाइसेक्ट. सो दिस वाज योर आंसर. ओके क्लास जी वाला करोगे, सॉरी एफ वाला क्लास, ऐसे क्वेश्चन में बहुत किए रहेंगे, एफ वाला ट्राई करोगे? पर सबसे पहले इसका सबसे शॉर्टकट तरीका है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स इज ऑलवेज प्रोवाइड नंबर ऑफ मोल्स, बराबर ना? चलो यस सर. इफ नंबर ऑफ मोल्स आर मोर, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आर मोर, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स डायरेक्टली प्रोवाइड नंबर ऑफ मोल्स. Number of moles. Okay. तो ना सबसे पहले ऑप्शन ए में 7 ग्राम ऑफ एंटोक्ला, व्हाट इज द फार्मूला नंबर ऑफ मोल्स? नंबर ऑफ मोल्स इज इक्वल टू गिवन मास अपॉन मोलर मास. मोलर मास. ओके तो क्विकली फटाफट करेंगे हम लोग. तो नंबर ए का नंबर ऑफ मोल्स कितना होगा, वेट कितना दिया है ए का 7 ग्राम, राइट? व्हाट इज मोलर मास ऑफ n2? n इज 14, तो n2 विल बी 28. O2. O is 16. Yes. O is 16. O2 will be 32. 32. 1/4. And last one, कौन सा है? NO2 ना? Yes, sir. तो class 20 is given mass. NO2. N is 14. O is 16. And O2 बोला तो 2 जा. 32 plus 16 कितना आता है? 48, right? Yes, sir. Class 10 by सर 46 14 आएगा कितना? 32 प्लस 14 कितना आता है? 46. तो 20 अपॉन 46 राइट. किया क्लास, इन चारों नंबर में सबसे बड़ा नंबर कौन सा? ए बी सी डी में कौन सा? वन ना, मतलब ऑप्शन बी करेक्ट है. यस यस सर. क्लास जी वाला देखो, जी वाला क्लास सिंपल फॉर्मूला, जी में क्या फॉर्मूला है?
number of moles is given mass upon molar mass. 4.5. Okay. So how many grams? So plus number of moles is 0.25 there, right? Given mass मालूम नहीं है. What is molar mass of water? H2O करो. 18. 2H 18. plus 1. 18 gram. That will be 18 gram per mole, right? Na? Yes, sir. Yes, sir. 18. So W is equal to 18 into 0.25. So 18 into 1/8, na? Yeah, ठीक है. जा जा करेक्ट. 1/4. 1/4. हाँ, 1/4, na? हाँ. 1/4 plus कितना आएगा फिर? 18/4. 4.5. 4.5. 4.9. Option. A. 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 H, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, डायरेक्ट है, कुछ कैलकुलेशन में नहीं है. प्लस वन मोल ऑफ एनी गैस, राइट? वन मोल ऑफ एनी गैस, मतलब नाइट्रोजन भी चलेगा? यस सर. कितना होता है? 22.4 लीटर, राइट? या एसटीपी. प्लस 22.4 लीटर एसटीपी, दैट 22.4 लीटर कितना लिए होता है? CM cube. Now, one mole में कितने molecule थे? One mole में? That is? 6.0 to 10 to 23 molecules, बता रहे? Yes, sir. Class, can we convert liter into ml, CM cube, multiply yes, by 1000? बता ना? Yes, sir. क्या होता है हो जाएगा. Plus, so therefore, X molecules of N2, right? Yes, sir. Will be equal to, कितना दिया उन्होंने? 22.4 CM cube, right? STP, समझ में आ रहा है? Yes, sir. So X is equal to 6.022 into 22.4 divided by into 10 raised to 23 भी हो गया. 6.022 into 10 raised to 23 into 22.4 divided by बस क्या है 20 इसको ऐसे लिख सकता हूँ मैं 22.4 into 10 raised to 3. Yes sir. फिर बेटर पहले ही ऐसे लिखते हैं हम लोग, ये बेटर रहेगा. सर ऑप्शन है तो प्लस ये कैंसिल राइट. 10 से 3 ऊपर आएगा तो क्या होगा? माइनस 3 हो जाएगा. 6.022 into 10 raised to 20. ऑप्शन ए. अब व्हिच ऑफ द फॉलोइंग हैज लार्जेस्ट नंबर ऑफ एटम्स? करो ट्राई करो आई वाला. यहाँ पे हमने क्वेश्चन इनकम्प्लीट दिया है, उन्होंने इसका सबका मोलर मास देना चाहिए था, नहीं तो हम नहीं कर पाएंगे इसको. ठीक है, ये होगा ही नहीं सवाल हम लोग से अगर मोलर मास नहीं दिया रहेगा तो. मैं आपको मोलर मास देता हूँ फिर आप सॉल्व करो. तो सबसे पहले कौन है? गोल्ड ना. गोल्ड का मोलर मास है 196.9 मतलब 197. आपको हिंट देता आई के लिए गोल्ड का मोलर मास कितना है? एयू है ना, गोल्ड एयू. मोलर मास ऑफ गोल्ड इज 197 अप्रोक्सीमेटली डायरेक्टर या फिर ग्राम पर मोल. दूसरा कौन है? सोडियम. यानी सोडियम का सबको मालूम है ना 23 ग्राम पर मोल. बच्चे याद है सोडियम आपको? Yes, sir. Yes, sir. मैं एक बार चेक करता हूँ. लिथियम आई थिंक 6 है या 7 है. लेट मी चेक. लिथियम इज 7. लिथियम कितना है? 7 है. एंड क्लोरीन सबको मालूम है कितना है? क्लोरीन 35.5 राइट सर. Cl2 बोल सर तो 70 हो गया सर. Cl2 बोला है सर. हाँ अभी देखो यहाँ पे गलती करोगे तुम लोग.
तुम्हें क्या पूछा है? नाइट्रोजन वाला एटम पूछा है, मॉलिक्यूल पूछा है? एटम्स तो अगर तुम Cl2 लोगे तो क्या होगा बच्चा? मॉलिक्यूल होगा ना? हाँ, तो प्रॉब्लम वहां पे होगा, समझा? नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पूछे होते तो हम लोग Cl2 लेते हैं, पर नंबर ऑफ एटम्स पूछा है तो क्या लेंगे? Cl लेंगे या Cl2 लेंगे? Cl, समझा? यस सर। ओके, तो ना सबसे पहले नंबर ऑफ मोल्स कितना होगा पहले केस में? 1 अपॉन गिवन मास अपॉन मोलर मास। गिवन मास कितना है? 1 अपॉन 197, राइट? ऑप्शन ए में। ऑप्शन बी में क्या होगा बोलो? 1 अपॉन 23, राइट? ऑप्शन सी में 1 अपॉन 7, और ऑप्शन डी में 1 अपॉन 35. आपको समझा यहाँ पे मैंने Cl2 क्यों नहीं लिया? यस सर, क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन में पूछा क्या? नंबर ऑफ एटम्स, एटम्स पूछा। क्लास में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? 1 अपॉन 7. तो आपका आंसर होगा ऑप्शन सी। क्लियर है एवरीवन? यस सर। ओके, ये क्वेश्चन आराम से कर पाएंगे, ये आपको थ्योरेटिकल है। सॉल्व न्यूमेरिकल्स। फोर्थ वाला करो, फोर्थ वाला इजी है। फोर्थ वाला ए, फोर्थ में ए। क्लास वन मोल एनएच में कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? वन मोल एनएच में चलो मैं बोलता हूँ, वन डजन एनएच में कितने मॉलिक्यूल होंगे? वन डजन में 12. हाँ, जैसा डजन बोला दिमाग में कौन सा नंबर आता है आपको? 12. मोल बोला तो कौन सा नंबर आना चाहिए? 6.022 × 10⁻²³ मॉलिक्यूल्स, राइट? यस यस। अमोनिया। अगला अगर आपके पास HNO3 होगा तो प्लस 8 डजन मैंगो 12 होते हैं, 1 डजन एप्पल 13 होता है, ऐसा होता है क्या? No, sir. No, sir. No, sir. अगर 1 मोल NH3 6.02 होगा तो 1 मोल HNO3 कितना होगा? 6.02 × 10⁻². मॉलिक्यूल्स बराबर ना? यस सर। ऑफ HNO3 तो प्लस इनका रेशियो क्या होगा दोनों का, मॉलिक्यूल्स का? 1:1 सेम तो है, 1:2 जितना यहां पे मॉलिक्यूल्स है उतना यहां पे रेशियो क्या होगा? 1:1 Got it everyone? यस सर। Yes, sir. सिंपल है, बहुत ज्यादा सिंपल है। फिर भी कुछ डाउट है बोलो, मैं रुकता हूँ, ज्यादा फास्ट नहीं जाता है। ऑप्शन क्वेश्चन ए में किसी को डाउट है? फोर्थ के ए में? नो सर। नो सर। बी वाला ट्राई करो, आप खुद करो, आ जाएगा आपको आराम से। ऐसे सेम डिफिकल्ट क्वेश्चन हमने सॉल्व किया है। सर 12th वाला सिखाना। कौन सा 12th? कौन सा 12th? एल लिखाना, एल नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे 2.0 ग्राम ऑफ मेटल, ये वाला? हाँ ये वाला। बता, तुम आंसर बताओ मुझे। देखो मेटल बंद कर रहे हैं हम लोग किसके साथ बोलो? ऑक्सीजन के साथ, राइट? यस। तो आपको क्या मिल रहा है इसका? कोई ऑक्साइड मिल रहा है, राइट? MXOY बता ना। तो अभी सेम दूसरा मेटल वापस सेम मेटल दे रहे हम लोग, ऑक्सीजन का रिएक्ट कर रहे हैं। अब कोई दूसरा मास मिल, कोई दूसरा ऑक्साइड मिल रहा है, कोई दूसरा ऑक्साइड मिल रहा है, बताओ मुझे। सेम एलिमेंट लेके आपको दो अलग अलग प्रोडक्ट मिल रहे हैं, विच लॉ? मल्टीपल प्रोपोर्शन। नहीं समझा? मल्टीपल समझा। देखो मेटल दोनों केस में आपका रिएक्टेंट मेटल, दोनों केस में आपका रिएक्टेंट मेटल है, बराबर है? और दोनों केस में ऑक्सीजन क्या रिएक्ट कर रहा है, तो आपको क्या हो रहा है? दोनों केस में अलग अलग ऑक्सीजन मिल रहा है। आप बोलोगे ऐसे कैसे होगा? थोड़ा सिंपल है, कार्बन ऑक्सीजन का रिएक्ट करके क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड, राइट? सेम कार्बन ऑक्सीजन रिएक्ट करके क्या बना सकता है? कार्बन मोनोऑक्साइड। मोनोऑक्साइड सेम एलिमेंट क्या अलग अलग ऑक्साइड बना सकता है? यस सर।
नहीं बना सकता है ना, बना कार्बन देखो ऑक्सीजन ऑक्सीजन कॉमन होगा तो प्लस कार्बन ऑक्सीजन का रिएक्ट करके एक ऑक्सीजन बना सकता कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरा बना सकता कार्बन मोनोऑक्साइड। तो रिएक्टेंट सेम है प्रोडक्ट अलग है। क्लास दिमाग में इमीडिएटली कौन सा होता है, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। ठीक है समझा? हां सर। ओके अब बी वाला ट्राई करो, बी वाला क्विकली एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं हम लोग आज के लिए, फिर बाकी के क्वेश्चन नेक्स्ट जो है बी। नो वन मोल हाइड्रोजन कितना होता है एट एसटीपी, एसटीपी बोला तो 20.4 लीटर एट एसटीपी। तो आपको कितना वॉल्यूम दिया है? 0.448 तो कितना मोल हाइड्रोजन होगा राइट? यस सर। समझे आपको? अगर 22.4 लीटर वन मोल होता है तो